दुनिया के 3 सबसे गजब के जानवर। नंबर 1 रिबन ईल। ये सांप जैसे दिखने वाली ईल इंडोनेशिया में ज़्यादा पाई जाती है। इनमें मेल ज़्यादातर ब्लू और फीमेल ग्रीन पाई जाती है। नंबर 2 क्लाउड एंटीलोप। जब इस जानवर की तस्वीरें सोशल मीडिया पर वायरल होने लगी तो लोग इसे असली का जानवर मान रहे थे, पर यह केवल एक आर्टिफिशियल टॉय है जो दिखने में कितना सुंदर लगता है। नंबर 3 स्लो रोरिस। ये दिखने में जितना सुंदर लग रहा है, असलियत में ये उतना ही खतरनाक और जहरीला होता है, और अगर ये किसी को काट ले तो तुरंत उसकी मौत हो जाती है।